देख सकते हो एक हावड़ा में कितना भीड़ चल रहा है। देखो पीछे हमारा, ये देख सकते हो पीछे पूरा जाम है। पूरा रात गेट पे खड़े खड़े जा रहे हैं गाइस, देख सकते हो। और भी लोग सारे खड़े खड़े जा रहे हैं। हाई कर दूं क्या मैं? कर दो लाइक कर देना। किसमें छोड़ोगे? Facebook